क्या करता है दिन भर? बहुत काम है। क्या काम करता है? पुट्टी मोड़ घूमने जाता है? कोल्ड ड्रिंक पी के आ गया था क्या? आइसक्रीम खा लिया था? हैं? वो आइसक्रीम खाया था तभी गले में कफ हो गया। देख डबी ढोढो कर रहा है ना। चाय पिएगा? चाय पिएगा तो गला का कफ ठीक होगा।